अगर आप कभी एरोप्लेन में बैठो और आपको सबसे आगे वाली सीट मिले तो ये समझ जाना कि आपके साथ साथ यमराज भी बैठा है, क्योंकि जब एक एक्सपेरिमेंट में एक प्लेन को क्रैश किया गया तो ये देखा गया कि जो प्लेन के सबसे आगे वाले सीट्स होते हैं उन पे जो लोग बैठे होते हैं क्रैश के दौरान उनकी जान नहीं बच पाती, और जो लोग बीच वाली सीट्स पे बैठे होते हैं उनकी जान तो बच जाती है लेकिन उन्हें काफी गंभीर चोट लगती है। लेकिन जो लोग प्लेन के सबसे पीछे वाले हिस्से में बैठे होते हैं उनको बाकियों के कंपैरिजन में सबसे कम चोट लगती है और उनकी जान भी बच जाती है, क्योंकि क्रैश के टाइम पे फोर्स आगे से पीछे आते आते काफी कम हो जाता है।